سمیرا فروخ، السلام علیکم خان شریف، السلام علیکم اجاز کاکر کاکر، السلام علیکم، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ 440 وولٹ. آج ہے جناب 8 اکتوبر، 8 اکتوبر 2005، زلزلہ آپ کو یاد ہوگا. مجھے یاد ہے اس لیے کیونکہ اس دن میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ پاکستان واپس آنا ہے، اور پاکستان کے لیے کبھی زندگی میں موقع ملا تو ضرور کچھ نہ کچھ کرنا ہے. اور صبح 8:52 پہ پاکستانی ٹائم زلزلہ آیا، میرا خیال ہے 7.6 تھا ریکٹر اسکیل پہ. اور ہم جب صبح یہاں انگلینڈ میں اٹھے تو ٹیلی ویژن اسکرینس پہ ہمیں وہ بھیانک مناظر دیکھنے کو ملے. میری ایک بہت قریبی آپا، ان کی اور ان کی بیٹی کی فوتگی ہوئی جب پاک ٹاورز گرے، اور وہ وہاں پہ ایز این اوورسیز پاکستانی چھٹیوں کے لیے گئی ہوئی تھی. میں نے بچپن سے ان کو دیکھا تھا، بہت افسوس ہوا، بہت تکلیف ہوئی. اس وقت میں نے جو جذبہ دیکھا پاکستانی ڈاکٹرز میں، اوورسیز ڈاکٹرز میں بھی، ہمارے ساتھ کچھ لوگ پاکستان آئے. میں نے پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کے لیے ایک لائف لائن تھی، جب بچے جدا ہو جاتے ہیں ایسے نیچرل ڈیزاسٹرز کے بعد، تو ان کے لیے لوگوں کو اپنے لوڈ ونس سے ملانے کے لیے وہ لائف لائن تھی. تو وہ رضاکارانہ طور پہ ہم نے اس کی آفر بھی، میں نے اور میری سہیلیوں نے مدد کی، اور ٹی وی پہ بھی میں نے اپنا ٹائم دینے کی کوشش کی. 15-20 منٹ ہی دیے، لیکن میرا خیال ہے سب سے خوبصورت بات یہ تھی کہ مشکل کے وقت ہم سب لوگ متحد ہو گئے. اور مجھے اس وقت امید ہوئی 2005 میں، اس زلزلے کے بعد، ایک آفت کے بعد، ایک قدرتی آفت کے بعد، کہ ہم آپس میں متحد ہو سکتے ہیں، ہم مل کے کام کر سکتے ہیں، اور بے خلوص خدمت کر سکتے ہیں، ہم بے لوس خدمت کر سکتے ہیں. آج پھر ایک صبح اٹھے تو امید یہ کی، اس امید سے کہ اچھی خبر کوئی سننے کو آئے، لیکن میرا خیال ہے کہ شاید ہم سے بحثیت ایک قوم کے ناانصافیاں ہو گئی ہیں، گناہ ہو گئے ہیں کہ ہم پہ ابھی رحمت کے اور برکت کے دروازے نہیں کھلے. آج اسلام آباد میں آندھی طوفان جھکڑ چلے، بجلی کڑکی، بہت طوفان آیا، گھپ اندھیرا تھا، اور گوڈوں تک میں نے سنا ہے کہ پانی آ گیا. لیکن صرف اسلام آباد میں تو آندھی طوفان نہیں آیا، کراچی اسٹاک ایکسچینج کا حال آپ لوگوں نے دیکھا، صبح سے سن رہے ہوں گے آپ لوگ سب، ٹی وی پہ بھی چل رہا ہے کہ 9 مہینے میں اتنا کراچی اسٹاک ایکسچینج پہ اس قسم کی آفت نہیں ٹوٹی جس طرح کا آج ڈراپ دیکھا ہے. اور گزشتہ 9 مہینے سے مسلسل یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈراپ چل رہا ہے، اور اگست میں اس سال سب سے زیادہ شارپسٹ ڈکلائن دیکھنے کو ملا. آج اتفاقاً مجھے اس لیے پتا تھا مارکیٹ کا کیا حال ہے، کیونکہ ہم جو باہر رہتے ہیں تو ہم پاؤنڈز پہ اور ڈالرز پہ ذرا نظر رکھتے ہیں، اور مجھے کچھ پیسے چینج کروانے تھے سیٹرڈے کو. تو اس سے میں نے دیکھا تو کچھ دن پہلے جو پرائس تھی اس سے ایک دم پاکستانی روپی اتنا اور گر چکا تھا. اور یہ ہمارے ورسٹ فیئرز آر بینگ کنفرمڈ، ہم جو جس خوف میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم جس تکلیف میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ آگے برا ہونے جا رہا ہے، جب اکانومی اس طرح سے کرمبل کرے گی تو ہم سب کا کیا بنے گا، وہ 70 دن کے اندر اندر ہو گیا. یعنی ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ 100 دن میں تو یقیناً یہ ہوگا، اور شاید سال کے آخر میں ہم بہت زیادہ اکانومی کا برا حال دیکھیں، لیکن وہ 70 دن کے اندر ہی ہو گیا. آج نوز ڈائیو کی، اور 6 دن سے مسلسل ہمارا جو اسٹاک ایکسچینج ہے، پاکستانی جو فگرز ہیں وہ کریش کیے جا رہے ہیں، اور 3000 پوائنٹس
यानी 6 अक्टूबर सैटरडे जब था, तो तब से अब तक 3,000 पॉइंट्स वी लॉस्ट ऑन ऑन द स्टॉक एक्सचेंज। मुझे याद पड़ता है कि गुज़िश्ता पिछले 5 सालों से जब भी हम इकोनॉमी के ऊपर प्रोग्राम्स करने की कोशिश करते थे पाकिस्तानी टीवी पे, तो रेटिंग्स की वजह से इसके ऊपर ज्यादा तवज्जो नहीं दी जाती थी। अब ये बिल्कुल आज इस बात का लोग इजहार करेंगे, पाकिस्तान तरीके इंसाफ से जिनका ताल्लुक है और पाकिस्तान तरीके इंसाफ की तरफ जो इकोनॉमिस्ट सब चले गए हैं, वो जरूर ये कहेंगे कि बाजी हमने थोड़ी ये किया, ये तो हमें वर्से में मिला है, ये तो गुज़िश्ता 5 साल में जो हुकूमत करके गई है वो कई उनका हम उनकी करतूत भुगत रहे हैं, और वो इस तरह से इकोनॉमी का हाल कर दिया है, एक्सपोर्ट्स हमारी लोएस्ट पे हैं, ग्रोथ हमारी नहीं हुई, हम कर्जों के नीचे दबे हुए हैं, हम IMF के कर्जे लेते रहे हैं, मकरूज हैं, और हमने तो कुछ नहीं किया, हमारे तो भी 70 दिन भी नहीं हुए, आप लोग हमको जवाब दे रख रहे हैं। बिल्कुल बजा, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल 70 दिन में आप अगर प्लानिंग करके आते, जो कि आपने नहीं की, गुजशत 22 साल से पता नहीं क्या कर रहे थे आप, खैर हमें तो पता है क्या कर रहे थे, लेकिन जो हमारे पाकिस्तान तरीके इंसाफ के विज किड्स जो फाइनेंशियल जीनियसेस थे, वो तो इस पोस्ट के लिए ख्वाब देख रहे थे, सिर्फ एक प्राइम मिनिस्टर बनने के तो ख्वाब नहीं देख रहे थे उनके लीडर, इनके बाकी भी फॉरेन मिनिस्टर बनने की और फाइनेंस मिनिस्टर बनने की और सीएम पंजाब के तो इतने लोग ख्वाब देख रहे थे। तो इतने जो कंटेंडर्स थे और जो हमारा हमें सेल किया गया असद उमर साहब का नाम 2013 में, कि जी ये एक जबरदस्त फाइनेंशियल जीनियस और ब्रेन्स ऑफ PTI हैं, तो उनको कुछ सोचना चाहिए था, कुछ प्लानिंग करके आते। चले हो सकता है कि हुकूमत में आए उनको पता चला, जैसे हमारे हजारा में कहते हैं कि कितने वी आर द 100 है, उनको अब शायद पता चला हो कि हाउ हार्ड इज इट टू रन द गवर्नमेंट। लेकिन गुजारिश आपसे ये है, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपको बहुत क्रम्बलिंग इकोनॉमी मिली है, और हाँ IMF पे आपका जाना और कोई रास्ता था ही नहीं। दो गुजारिशात हैं, एक तो ये कि ना कहते कि हम IMF नहीं जाएंगे, इसलिए क्योंकि ये बातें अब लोग इतने बेवकूफ नहीं हैं, उनको याद रहता है कि जब आप कहते हैं भीख नहीं मांगेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, IMF के पास नहीं जाएंगे, तो आज ऑफकोर्स आपको लोग गालियां देंगे, क्योंकि आज इजाजत दे दी है प्राइम मिनिस्टर ने कि जाइए जी IMF के पास जाएं, हमें तो पता था आप IMF के पास ही जाएंगे, कहाँ जाएंगे, तो ड्रामे करने की क्या जरूरत थी। दूसरी जो ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि क्यों आपको ये वर्षे में मिला है। यकीनन PMLN भी यही कहेगी कि जी हमें तो जरदारी हुकूमत से ये वर्षे में मिला है, बल्कि तमाम हुकूमतें पाकिस्तान में कहेंगी 70 साल तारीख को सामने रखते हुए कि हमें जो 1950s में हालात थे, 1960s में उससे बदतर मिले, 1970s में तो हमारा एक जो हिस्सा था पाकिस्तान का, एक मेजर प्रोविंस था, ईस्ट विंग जो था, ईस्ट पाकिस्तान हमसे जुदा हो गया वॉर के कॉस्ट से लैदा, लेकिन एक बिजनेस का हब, एक्सपोर्ट का हब, इंडस्ट्री का हब, वो आपसे जुदा हो गया, तो जोग्राफिया तो आपका आधा हुआ, लेकिन इकोनॉमिक आपके क्या कॉस्ट हुए, आप का जाहिर है बहुत बड़ा लॉस हुआ 70s में आके, तो जाहिर है वो इकोनॉमी तो आपको ना सिर्फ कि हमने अपने से लोगों को जुदा किया अपने गलतियों की वजह से, लेकिन हमने अपनी इकोनॉमी को भी अपने हाथों से तबाह किया। उसके बाद 80s में जिनको मिली उन्होंने 70s का कंप्लेन किया होगा, 90s में जिनको मिली उन्होंने, तो हर आने वाली हुकूमत पिछली हुकूमत को कंप्लेन सामने रखती है कि जी हमें तो ये इस तरह ही से मिला, और ये बिल्कुल बजा है। पाकिस्तान शायद उन कुछ मुमालिक में से है जिसकी 70 साल तारीख में हमारी जो हालत है वो अबतर ही होती जा रही है, बेहतरी की तरफ नहीं, हमने रिवर्स गियर लगाई हुई है। जो 50s में मैं अपने वालदैन की फोटोज वगैरह देखती हूँ, उस वक्त जो क्वालिटी ऑफ लाइफ था, जिस तरह के हालात थे, वैसे मुझे दिखाई नहीं देते अब, जो जो अखलाकियात थी वो नहीं दिखाई देती, जो एजुकेशनल स्टैंडर्ड था, आप अगर किसी से बात करें जो कि एक बड़ी उम्र के हैं, उनका इंटेलेक्ट आज के 20 साल नौजवान के साथ आप कंपेयर ही नहीं कर सकते, अंग्रेजी तो छोड़े उर्दू भी नहीं बोल सकते, और दिमाग बहुत तंग नजर भी है, दिमाग भी बहुत तंग है, नैरो माइंडेड है। और ये क्यों हुआ, क्योंकि इस 70 साल
تاریخ میں ہم نے ایکسٹریمزم، انتہا پسندی اور تلخ رویے اپنائے، ان کو پروپیگیٹ کیا، ایکٹیولی پروپیگیٹ کیا، سب نے مل کے پروپیگیٹ کیا، پولیٹیشنز نے پروپیگیٹ کیا، ملٹری ڈکٹیٹرز نے پروپیگیٹ کیا، میڈیا نے ساتھ پچھلے 10 سالوں سے بہت خوبصورتی سے اپنا حصہ بیچ میں ڈالا. اور اب آف کورس پاکستان تحریک انصاف جب سے یہ تبدیلی کی جماعت آئی ہے، جب سے یہ سوشل میڈیا کی جماعت آئی ہے، تو تب سے ہم نے سوشل میڈیا پہ بھی یہ انتہا پسند اور ایکسٹریم رویہ دیکھے. اور اب پی ایم ایل این کی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی ان کی دیکھا دیکھی وہی زبان اور وہی طریقے استعمال کرتے ہیں. تو گزشتہ 5 سال کا قصور کیوں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جاتا ہے؟ اس لیے کیونکہ پچھلے 5 سالوں میں پاکستان تحریک انصاف، جب میں پاکستان آ رہی تھی 2012-2013 میں، تو میں نے پاکستان تحریک انصاف کا نام نہیں سنا ہوتا. آئی ڈنٹ نو کہ پی ٹی آئی کیا چیز ہے. تو جب میں نے گوگل کیا، پروگرامز دیکھے، انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے ریسرچ کرنے شروع ہوئی، تو اس کے ساتھ لکھا ہوا آتا تھا پارٹی آف پروٹیسٹ. یہ 2012 کی بات ہے. تو مجھے سمجھ گیا کہ جی کیوں اس کو پارٹی آف پروٹیسٹ کہتے ہیں. لیکن ہم نے پھر 2013 میں دیکھا کہ پارٹی آف پروٹیسٹ جس کو کہتے تھے، اس نے اپنے اس لیبل کو کیسے بخوبی اپنایا، دل سے لگایا، اور وہ پروٹیسٹ، وہ احتجاج کس طرح سے منظر عام پہ آیا. جلسوں سے دھرنوں تک ہم گئے، دھرنوں کی مدت بڑھتی گئی، 126 دن کا دھرنا دیا. اب یہ مجھے پتا ہے کہ دھرنا دینے والا شخص، اس کو مجھ جیسے لوگوں سے مراد وہ لوگ جو کہ میڈیا میں کام کرتے تھے، جن کی سورسز تھیں، ہم جانتے تھے کہ یہ دھرنا جس نیت سے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جا رہے ہیں، وہ نیت ان کی جو ہے، وہ مقصد جو ہے، وہ رزلٹ جو ہے، ان کو نہیں ملنے والا. اور یہ ہمارا انالیسس، تجزیہ نہیں تھا، یہ ہمیں بتایا گیا تھا. ہمیں معلوم تھا کہ وہ جس قسم کی امپائر کی انگلی کا انتظار کر رہے ہیں، وہ نہیں اٹھے گی. لیکن میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو، اور ان کی جو 3-4 ہی لوگ ہیں اوپر جو کہ اس دھرنے میں جانا چاہتے تھے، ان کو اندازہ نہیں تھا. وہ 2 دن کا دھرنا، 4 دن کا دھرنا سوچ کے آئے تھے، لیکن جب وہاں پہ پھنس گئے تو 126 دن جب گزرے وہاں پہ، تو ان کی بھی بڑا مشکل وقت ان کے لیے گزرا، کیونکہ وہ بھی دھرنا دینا ہی نہیں چاہتے تھے اس کے بعد. لیکن اس 126 دن کے دھرنے کا کیا نقصان ہوا؟ نقصان یہ ہوا کہ فگیٹ پی ایم ایل این فار اوائل، ڈزنٹ میٹر کہ حکومت کس کی ہے، پی ایم ایل این کے تو وہ کہیں گے کہ کام رکے، اور رکے. فورن انویسٹرز کی تو بعد میں بات ہے، فورن ڈگنیٹریز نہیں آئے، فورن ڈگنیٹریز اس دھرنے کی وجہ سے نہیں آئے. اور اگر اس دھرنے کی وجہ سے نہیں آئے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے پی ایم ایل این کو فرض کرے کہ بہانہ دے دیا کہ جی اس وجہ سے ترقی نہیں ہو رہی. تو 2013-2014 میں واقعی ایکسپورٹ پہ بھی کام نہیں ہوا اور کوئی خاص پیش رفت نہیں ہو سکی، لیکن پی ایم ایل این کے پاس ایک بہانہ ہے کہ جی ہم پروٹیسٹ پالیٹکس میں انوالو تھے، ہمیں اس میں ڈرائیو کیا جا رہا تھا، تو ہم کیسے کسی اور جگہ پہ فوکس کرتے. اور دوسری طرف کیا ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف چونکہ کنٹینر پہ چڑھی رہی، چونکہ پوری خیبر پختونخوا کی حکومت کنٹینر پہ چڑھی رہی، خیبر پختونخوا میں بھی کچھ نہیں ہوا، سی پیک کے اوپر جو ڈیمانڈز کرنی چاہیے تھی ہمیں خیبر پختونخوا کے لیے، وہ بھی نہیں ہوئی. سارا جو فوکس تھا وہ ڈی چوک، کنٹینرز، اسلام آباد، دھرنا، اس پہ رہا. حکومت میں تو فورن انویسٹرز نہیں آئے، لیکن چھوٹے جو سمال ٹو میڈیم بزنسز ہوتی ہیں، فار ایگزامپل جیسے میں فلم میکر ہوں، میں اگر فلم بنانا چاہتی ہوں تو میرے لیے بڑا پرابلم ہوگا کہ اگر دھرنا چل رہا ہے تو میں باہر سے کسی امریکن ڈائریکٹر یا کسی انڈین ایکٹر یا کسی برٹش پاکستانی ڈی او پی کو کیسے میں لے کے آؤں، کیونکہ مجھے ان کا رسک لینا پڑے گا. از اٹ سیف ان کے لیے؟ کیا پاکستان محفوظ ہے؟ کیا میں ان کی سیکیورٹی گارنٹی کر سکتی ہوں؟ اب یہ ہوگی اسمال ٹو میڈیم بزنسز. باقی جو آئل ایکسپلوریشن ہے، گیس ایکسپلوریشن ہے، جس میں زیادہ رسک انوالوڈ ہے، ادھر بھی آبویسلی ایک رکاوٹ ہے. سی پیک آف کورس سب سے بڑا، اس پہ پیش رفت نہیں ہو سکی اور اس پہ بات چیت بھی نہیں ہو سکی، پارلیمنٹ پہ کوئی گیا نہیں. جو لوکل بزنس تھی، فار ایگزامپل جو اسلام آباد کے احاطے میں لوگ آتے تھے، آفیسز، ایف بی آر کا آفس ہو، کورٹس ہوں، ایون پارلیمنٹ لاجز کا جو حال تھا، وہ کنٹینرز کی وجہ سے لوگ اگر پہنچنا چاہتے بھی تو نہیں پہنچ سکتے تھے، اور اگر نہ پہنچنا چاہتے تو ان کے پاس ایک ایکسکیوز تھا. اس کے علاوہ
जो सबसे बड़ी बात है जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डायरेक्ट कसूरवार ठहराया जा सकता है कि मार्केट आज क्रैश की है एक तासुर की वजह से, एक इंप्रेशन की वजह से, एक परसेप्शन की वजह से। और मैं कोई बहुत बड़ा कोई इकोनॉमिस्ट या इकोनॉमिक अथॉरिटी नहीं हूं, पर इतनी बात मुझको समझ आती है कि मार्केट में कौन कौन पैसा लगाता है और जब मार्केट क्रैश करती है तो किसका नुकसान होता है, और वो मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहती हूं कि तासुर क्यों इंपॉर्टेंट है। जब धरना चल रहा था 2014 का, जो धरना चल रहा था, तो लोगों को एक इम्प्रेशन पहले से 70 साल तारीख का ये है कि यहाँ पे डेमोक्रेसी बड़ा नाम है, शेकी है, यहाँ पे इंतहा पसंदी है, यहाँ पे जिहादी माइंडसेट है, ये इस्लामिस्ट है, ये अपनी बच्चियों को स्कूल नहीं भेजते, ये खतरनाक लोग हैं। आजकल तो ऐसा माहौल है इस्लामोफोबिया का कि कोई नमाज पढ़ता है तो उसके लिए माजरत खा होना पड़ता है, कोई अगर हिजाब पहनता है तो उसको बताना पड़ता है कि भाई मैं टेररिस्ट नहीं हूं। इस किस्म का माहौल बन गया था पोस्ट 9/11। हम ओवरसीज पाकिस्तानी से हमने देखा है कि एक नाम अगर उमर पता चल जाए कि किसी का नाम उमर है या किसी का नाम अबू बकर है तो उसके लिए एक प्रॉब्लम थी। तो एक परसेप्शन पूरी दुनिया में बना हुआ है, ऊपर से पाकिस्तान का एक कलीदी किरदार रहा है अफगान वॉर में। तालिबानाइजेशन के साथ हमको एसोसिएट किया जाता है, जिहादी माइंडसेट के साथ हमें एसोसिएट किया जाता है, उसके ऊपर आप जनाब कंटेनर्स लगा के बैठ गए और एहतजाज हो रहा है। तो वर्ल्ड वाइड क्या तासुर जाता है कि नहीं, ये यहाँ नहीं इन्वेस्ट करना यार, यहाँ तो मुसीबत है, यहाँ पे तो विजिट भी नहीं करना। और मुझ जैसे लोगों को फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है कि नुकसान हुआ उस बात का कि मैं नहीं ला सकती थी बाहर से लोगों को। इसी तरह से बहुत से लोग होंगे जो कि बड़े प्रोजेक्ट्स कर रहे होंगे। मैं एक जानती हूँ एक साहब को जो ऑर्गेनिक फार्मिंग शुरू करना चाहते थे। डच एम्बेसी का एक प्रोजेक्ट था, हम ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ फोकस कर सकते थे, बहुत कुछ कर सकते थे, इससे भी बड़े प्रोजेक्ट्स हुए होंगे। वो जो तासुर गया वो लास्ट किया, और उसके बाद जब हमने पिकअप देखी है पीएमएलएन की हुकूमत के दौरान हुकूमत, तो वो हमने 2015 का और 2016 का थोड़ा सा हिस्सा ऐसा देखा जो कि जहां सुकून भी नजर आया, और हमने देखा कि इन्वेस्टमेंट पिकअप की, हमने ये भी देखा कि बाहर से लोग हमें एशियन टाइगर कहने शुरू हो गए, तास्तुर बेहतर हुआ तो लोगों ने इन्वेस्ट भी करना शुरू किया। 2015 का तो मैं क्रेडिट ले सकती हूँ कि हो सकता है 2015 का साल मेरे क्रेडिट में जाए कि उस वक्त क्यों अमन अमान रहा, I'm kidding, of course. लेकिन 2017 में फिर आई रिमेम्बर कि एक बड़ी अच्छी हेडलाइन भी आई थी एमएससीआई के इंडेक्स पे, जो अपग्रेड किया हमको एज इमर्जिंग मार्केट हमको बताया गया। और हमें इमर्जिंग मार्केट बताने का फायदा ये हुआ कि जब आखिरी साल हुकूमत में रहे पीएमएलएन, तो वो ये कह सकते हैं और ये रिकॉर्ड पे है कि एक्चुअली एक्सपोर्ट ने पिकअप किया, 13.6% राइज हुआ। और आपको याद होगा कि जिस दौरान में डॉन लीक्स हुए उस वक्त अक्टूबर 2016 में हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स थे वो थे 24 बिलियन पे, और जब आप देखते हैं कि इकामा की डिसीजन आई 28 जुलाई 2017 को, तो उस दिन हमने एकदम मार्केट में हमने ड्रॉप देखा। उसके बाद जब भी कोई इस किस्म की डिसीजन आती रही तो हमने मजीद ड्रॉप देखा, और जब पीएमएलएन की हुकूमत पावर से गई, मतलब जब उनका आखिरी डे था 31 मई शायद था, तो उस वक्त से आज की आप अगर चेक करें कि कितना ड्रॉप हुआ है। ये क्यों हुआ है? इसलिए क्योंकि पीएमएलएन की हुकूमत के वक्त में फॉरेन इन्वेस्टर्स पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना शुरू हो गए थे। मैं खुद कुछ लोगों को जानती हूँ जो कि फंड मैनेजर्स हैं, और उन्होंने फॉरेन फंड मैनेजर्स हैं और उन्होंने पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया। मैं कुछ ऐसे लोगों को भी जानती हूँ जिनको आज बड़ी गालियां पड़ी हैं क्योंकि वो पाकिस्तानी ओवरसीज हैं और उन्होंने अपनी सिद के दिल से नेक नियति से अपने फंड मैनेजर्स को कहा कि पैसे डालें, और आज उनको गालियां पड़ रही हैं, और निकालने भी नहीं दिया तो मजीद गालियां पड़ी हैं। क्योंकि आज हमारे पास एक मतलब एक मैं ट्वीट पढ़ रही थी तो किसी ने कहा कि ब्लड बात है, यानी इतना नुकसान हुआ है। अब ये जो तासुर है हमारा कि हम एक क्रम्बलिंग इकोनॉमी है और हम एक
एक जो गैर यकीनी है, अनसर्टेंटी है, वो अनसर्टेंटी क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कसूर है और क्यों उसकी वजह से इकोनॉमी का ये हाल है? इसलिए लेट मी एक्सप्लेन टू यू इन अ वेरी सिंपल वे। मैं एक माँ हूँ, सिंगल वर्किंग पेरेंट हूँ और मेरे 3 बच्चे हैं। 3 बच्चे हैं, 16 साल की उम्र से अगर कम उम्र है तो जाहिर है तीनों की मैं कफील हूँ, वो मेरे ऊपर डिपेंडेंट है। तो जब मैं बैंक जाऊंगी और मैं उनको कहूंगी कि जी मुझे कर्जा दें, घर लेना है, मैंने मुझे मॉर्गेज चाहिए, तो वो पहले मुझे कहेंगे जी दिखाइए अपनी आपकी तनख्वाह क्या है। तनख्वाह के बाद पूछेंगे अच्छा बच्चे कितनों को सपोर्ट कर रहे हैं, डिपेंडेंट क्या है, आपके खर्चे क्या है। फिर मुझसे पूछेंगे अच्छा इनके ऊपर जो खर्चे हैं ये बताइए कि आप की पिछली हिस्ट्री क्या है, पिछले 3 सालों का बताएं कि आपने क्या अपना किराया टाइम पे दिया, आपने अपने बिल्स टाइम पे दिए, आप किसी कर्जे के तले तो नहीं है। वो रिस्क असेस करेंगे कि क्या मैं एक एक अच्छी असामी हूं जिसको लोन देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, क्या मेरी कोई वर्थ है, क्या मैं बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म कर रही हूँ अपने करियर में कि मेरी इतनी वर्थ है। फॉर एग्जाम्पल कि मैं उन्हें कह रही हूँ कि मुझे जी 1,000 रुपया दे दें और मैं आपको बता रही हूँ कि ये मैं आपका जो मुझ में आप कॉन्फिडेंस डालेंगे उससे मैं डबल करके आपको दूंगी एंड आई एम अ गुड इन्वेस्टमेंट। लेकिन अगर मैं उनको दिखाई दूंगी कि मेरी चेक्स बाउंस हो रहे हैं, मेरे रेंट टाइम पे नहीं पे किया जा रहा, मेरे को 15 बच्चे हैं और मैं कंसिस्टेंटली ना काम कर रही हूँ, मेरी ट्रैक रिकॉर्ड ही बड़ा खराब है, तो वो फिर मुझको एक अच्छी असामी नहीं समझेंगे। अब उसमें अगर कोई मेरी कोई सेहत की भी बीच में रिपोर्ट डाल रहे हैं कि जी ये तो इनकी सेहत भी बीमार बीमार भी बड़ी रहती है, डे ऑफ भी बड़े रहते हैं, ये तो कभी काम पे ही नहीं जाती, इस किस्म की भी बहुत ही एक क्रशिंग रिपोर्ट आ जाएगी, तो वो मुझ में क्यों इन्वेस्ट करेंगे? हमारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत आई है, तो जिस तरह से वो आई है, आप पाकिस्तान में सोशल मीडिया पे जो कुछ कहें, उर्दू अखबारों में जो कुछ लिखवाएं, लेकिन दुनिया को आप पे कॉन्फिडेंस नहीं है। और दुनिया को आप पे एक तो एहतजाजी पॉलिटिक्स की वजह से कॉन्फिडेंस नहीं रहा था, पाकिस्तान पे कॉन्फिडेंस नहीं रहा था, इस वजह से भी कॉन्फिडेंस नहीं रहा था क्योंकि हमारी जमहूरियत स्टेबल नहीं है। जिसको आप जमहूरियत कह रहे हैं और जिसको आप कह रहे हैं कि जी प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होके आए हैं, वो आपकी राय से कोई इत्तफाक नहीं करता। सारी दुनिया आपको लिख रही है कि जी मैस और बहुत ऑर्गेनाइज रिगिंग से आए हैं। इसके अलावा आगे जाते हुए वो ये देख रहे हैं कि इन लोगों में एतमाद की कमी दिखाई देती है। अगर आप इलेक्शन से पहले कराना टू इलेक्शन देखें और जिस किस्म की हमने शहसुर्कियां देखी हैं, एक्सट्रीमिस्ट किस्म की, ये ब्लास्फेमी कार्ड को इस्तेमाल किया, एक और धरना हुआ, फिर ये जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में जो एक शख्स को उसके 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 रिलीजन को उसके फेथ को इस तरह उछाला गया, उससे पहले भी आपको याद है परवेज रशीद को लेके ऐसी बातें हुई, जाहिद हामिद को लेके अजीब अजीब ये जो खत्मे नबूवत इशू जो जो बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया। तो इसकी वजह से दुनिया में हम पे कॉन्फिडेंस पहले कम था, जब से ये हुकूमत आई है ये हुकूमत कभी गधों की बात करती है, कभी भैंसों की बात करती है, कभी कुत्ते हेलीकॉप्टर में लेके जा रही है, कभी, और आज तो हद ही हो गई कि आज असद उमर साहब, अभी तक तो आपने कॉन्फिडेंस नहीं दिखाया, आज मार्केट क्रैश कर रही है, मतलब एक रिकॉर्ड है, 3,000 पॉइंट गिर गई है, गायब है असद उमर साहब, जो कि रोज टीवी प्रोग्राम्स की जीनत बनते हैं, रोज मतलब ही इज नेक्स्ट टू इमरान एंड शाह महमूद कुरैशी सबसे ज्यादा ही सर्कुलेट करना पसंद करते हैं, दिखाई नहीं दे। नहीं, आपको दिखाना तो चाहिए अपना फेस, आप बताना तो चाहिए किधर गायब हैं आप। ऊपर से प्राइम मिनिस्टर साहब गुसल खानों की बातें कर रहे हैं, मुझसे ज्यादा किसी को खुशी नहीं होनी चाहिए, किसी को इससे ज्यादा खुशी नहीं हो सकती कि प्राइम मिनिस्टर साहब गुसल खानों की बात कर रहे हैं, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब को बहुत अच्छी तरह से पता है कि मुझे साहब गुसल खाने कितना मुझे इशू था कि साहब गुसल खाने नहीं रखे जाते, और मैं मे बी मेरी फरमाइश पूरी कर रहे हो, थैंक यू वेरी मच, लेकिन साहब गुसल खाने बहुत अच्छा आइडिया है, खास तौर पे उन लोगों के लिए जो कि रास्ते में वजू के लिए रुकना चाहें सर्टनली, लेकिन 8 अक्टूबर मार्केट आपकी रिकॉर्ड लो पे है, क्रैशिंग ब्लड बाथ लोग कह रहे हैं, आपकी हेडलाइन है कि एक क्रिश्चियन माइनॉरिटी का एक लीडिंग जर्नलिस्ट, एक
एडिटोरियल राइटर जो कि बहुत अप्रिशिएट किया जाता है, उसको ट्रीजन चार्जेस पे कोर्ट में अपियर होना पड़ रहा है। उसका नाम ECL में आज तक था। दो प्राइम मिनिस्टर्स कोर्ट में पेश हो रहे हैं ट्रीजन के लिए। ये आपकी शह सुर्खी है आसिया बीबी, आपकी शह सुर्खी है। एक औरत जो कि आज कह रहे हैं हमें जजेस के एक्चुअली विटनेसेस ने झूठ बोला, 8 साल उसने जेल में गुजार लिए। अब आप कह रहे हैं कि हाँ मुझे लग रहा है कि शहादत झूठी थी। 8 साल उस औरत ने गुजार दिए वहां पे, माफी मांगने के बावजूद कि अगर मुझसे कोई गलती हो गया तो माफ कर दें। और सलमान तासीर को इस बात पे सरेआम ब्रॉड डेलाइट में उनके गार्ड ने शूट कर दिया। इस इशू पे ब्लास्फेमी के ऊपर बात कोई नहीं कर सकता, टीवी प्रोग्राम कोई नहीं कर सकता, और आप 8 साल के बाद कह रहे हैं कि हाँ आई थिंक कि शहादत शायद झूठी हो। ये आपकी शह सुर्खी है, आज पूरी दुनिया पढ़ रही है। तो बाहर दुनिया को क्या तासुर जा रहा है? बाहर दुनिया को ये तासुर जा रहा है कि जी एक क्रिश्चियन माइनॉरिटी आठ औरत सिंपी नाजुक 8 साल से जेल में है, इसके ऊपर गवर्नर पंजाब को कत्ल कर दिया गया, इसके ऊपर शहबाज तासीर उनके बेटे को एबडक्ट करके तालिबान के पास सालों रखा गया, फैमिली से वो जुदा रहे, पता नहीं उनके ऊपर क्या क्या, वो जो उन्होंने लिखा है कि उनके साथ क्या क्या हुआ, ये सारी दुनिया ने पढ़ा है। एक क्रिश्चियन ओरिजिन का राइटर सीनियर जर्नलिस्ट, उसको डॉन लीक्स, रिमेंबर जब 24 बिलियन हाईएस्ट आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स थे, उसको ट्रीजन के लिए पेश होना पड़ रहा है, ECL पे उसका नाम डाला गया। दो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स ट्रीजन के लिए जा रहे हैं, ये दुनिया पढ़ रही है। हयात का पासपोर्ट अभी तक पश्तून तहफ़ुज़ मूवमेंट के जो ब्लॉगर हैं, एक्टिविस्ट हैं, उनका पासपोर्ट और उनका नाम अभी तक ECL पे है। ये तासुर आपका दुनिया में जा रहा है। और असद उमर साहब गायब हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब वॉन्ट्स टू बिल्ड टॉयलेट्स। Not only does he want to build toilets, he wants to build toilets. He wants to announce this today. Not only that, एक तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ का प्रॉब्लम ही ये है कि व्हाट्सएप पे बहुत टाइम गुजारते हैं, BBM पे बहुत टाइम गुजारते हैं। आज वो कह रहे हैं हर गुस्लखाने के बाहर हम व्हाट्सएप नंबर होगा, आप वहां फोटो खींचे और फोटो भेजे। क्योंकि पाकिस्तान तरीके इंसाफ, आई एम सॉरी टू से, ये मेरा मुशाहिदा है, ये कोई इससे डिसग्री नहीं करेगा, यही सारा दिन होता रहता है, व्हाट्सएप इधर व्हाट्सएप उधर, व्हाट्सएप नॉन स्टॉप। गुजारिश ये है कि जब तक आपका परसेप्शन गंदा होगा, आपका परसेप्शन इंतहा पसंद होगा, आपका परसेप्शन इस किस्म का होगा कि आप किसी की बात बर्दाश्त नहीं करते, बात सुनना नहीं चाहते, आप ऑफ कोर्स आई फॉरगॉट शहबाज शरीफ को अरेस्ट कर रहे हैं, यानी पॉलिटिकल वेंडेटा विक्टिमाइजेशन फुल जारी है, ये भी एक खबर गई है पूरी दुनिया में। अगर आपका ये इमेज जाएगा ना तो कोई आप में फॉरेन इन्वेस्टर इन्वेस्ट नहीं करेगा। और मुद्दबाना गुजारिश ये है कि आज जिन्होंने पैसे बनाए हैं, क्योंकि लोएस्ट पे उन्होंने खरीदा है, वो मिडिल क्लास के लोग नहीं थे, जिन्होंने लूज किया है वो मिडिल क्लास के लोग थे, जो अपनी जमा पूंजी इकट्ठी करते हैं, बचत करते हैं और फिर शेयर्स खरीदने की कोशिश करते हैं कि किसी दिन भी बेटी की शादी अच्छी तरीके से कर दें, पेंशन के लिए कुछ रख लें, घर बना लें। ये वो लोग थे, ये मिडिल क्लास वाले लोग थे, जिनको ऊपर से खबर होती है कि क्या होने जा रहा है। वो तो जो सट्टेबाज हैं हमारे, वो तो पैसे पहले भी बनाते रहे हैं और इन्हीं लोगों को देते रहे हैं। जिन्होंने बेनिफिट किया है वो वही 3-4 लोग हैं जो पॉलिटिकल एलीट के साथ जुड़े हुए हैं, हर पॉलिटिकल एलीट के साथ जुड़े हुए हैं। आज किसी पॉलिटिकल एलीट का नुकसान नहीं हुआ, ना इमरान का नुकसान हुआ, ना जरदारी का नुकसान हुआ, ना किसी शरीफ का नुकसान हुआ। आज नुकसान हुआ मिडिल क्लास लोगों की जमा पूंजी गई और साथ में इन्फ्लेशन बढ़ी, और आखिर में क्या हुआ, IMF के पास जाने का ऐलान हो गया। इससे पहले कि आप गुसलखाने बनाएं और गुसलखाने साफ रखें, खुदा का वास्ता है अपना पाकिस्तानी इमेज दुनिया में ठीक करने की कोशिश करें। अपने आप को करख्त लहजे, सख्त मिजाजी, लैक ऑफ टॉलरेंस, पॉलिटिकल वेंडेटा, मार्शल लॉ,
फैशिज्म, जर्नलिस्ट के ऊपर तशद्दुद, माइनॉरिटीज के ऊपर जुल्म, इन चीजों का जो धब्बा है वो साफ करने की कोशिश करें। और क्या ही अच्छा हो कि उसके लिए आप कोई व्हाट्सएप नंबर बना दें कि हम आपको वो इमेज दिखाएं कि बाय द वे ये आपने कहा था। क्योंकि आप जिन पेटों को काट के पैसे निकालने की बात कर रहे हैं ना, आज पेट कटा है तो पाकिस्तानी अवाम का पेट कटा है। आज अगर कोई सड़कों पे घसीटा जा रहा है तो वो पाकिस्तानी अवाम है। और ये मिडिल क्लास वो मिडिल क्लास है जिन्होंने आपको वोट देने की ख्वाहिश 2013 में भी रखी थी, और कुछ ने वोट 2018 में भी आपको इसी उम्मीद के साथ दिया था कि आप चेंज की पॉलिटिक्स करेंगे, लूज चेंज की नहीं। आखिर में ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए पर्टिकुलरली कुछ मुश्किलात इस हुकूमत ने बनाई हैं, और ओवरसीज पाकिस्तानीज फिर भी एक खास तबका है, मैं भी उस तबके का हिस्सा रही हूं, तो मैं जानती हूं कि वो आज भी दिफा करेंगे, इमरान का दिफा करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दिफा करेंगे, मुशर्रफ का भी दिफा करते आए हैं। लव इज ब्लाइंड, मोहब्बत का कोई लॉजिक नहीं होती। जैसे मैंने कहा, हम भी ये समझते रहे हैं, हर कोई इतनी नजदीक से सियासत को और सियासी किरदारों के कारनामे नहीं देख सकता। मैंने इसी वजह से किताब लिखी थी, और अब मुझे पता चल रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस किताब के एक दो सफात पे खास तौर पे फोकस कर रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स को, क्योंकि वो कह रहे हैं अच्छा तो अनिल मुसरत का नाम तो सबसे पहले इसमें लिखा गया है, इनको कैसे पता था कि वो कैबिनेट में आ जाएंगे? अच्छा तो आरिफ नकवी साहब का नाम तो इसमें पहले लिखा गया था, इनको कैसे पता था कि आरिफ नकवी साहब कैबिनेट मीटिंग में बैठे होंगे? सो ये सारे जो किरदार हैं, इमरान चौधरी, ये जुल्फी बुखारी, ये सब, तो ये जो झूठ फैलाया गया है, किताब के बारे में भी झूठ फैलाया गया है, अब लोग उठा रहे हैं, पढ़ रहे हैं और कह रहे हैं पेज 189 पे लिखा है इन्होंने, और आज वही शख्स कैबिनेट मीटिंग में बैठा है। दुनिया में उसको फ्रॉडस्टर कह रहे हैं लेकिन वो कैबिनेट मीटिंग पे बैठा है। ये शख्स, अच्छा इन्होंने कहा ये स्पेशल फ्रेंड है, ये स्पेशल फ्रेंड तो बहुत बड़े फंड पे बैठा है। अच्छा ये किचन मनी वाला शख्स अनिल मुसरत, इसका तो जिक्र है, लेकिन हाँ अगर आपने पाकिस्तान तरीके इंसाफ का वर्जन पढ़ा है तो शायद आपको पता ही ना हो कि एक्चुअली किताब में तो ये किससे थे, इन लोगों के नाम थे। ओवरसीज पाकिस्तानी से गुजारिश ये है कि एक्चुअली सबसे ज्यादा जो नुकसान हो रहा है वो हमको ही हो रहा है, इसलिए क्योंकि फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट करते हैं पाकिस्तान में, या जो पाउंड्स लेके इन्वेस्ट करते हैं पाकिस्तान में, आई एम वन ऑफ देम, हमें नुकसान हो रहा है, होता आएगा, जायज बात पे जरूर सपोर्ट करें, लेकिन कुछ अपना दिमाग खोलें, समझें कि किस तरह से आप ही के रास्ते रोके जा रहे हैं, आपके लिए कोई रास्ते हमवार नहीं किए जा रहे। मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल दूं कि जब कोई गलत बात की जाती है, मैक्रो लेवल पे जब कोई गलत बात होती है, फॉर एग्जाम्पल अफगान पॉलिसी, जो आपको पता है मैं बड़े अरसे से इस बारे में बात करती रही हूँ कि अफगान पॉलिसी हमें नजरसानी करनी चाहिए। 2015-2016 में सीएम खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक ने जो बयान दिए अफगान रेफ्यूजीज के बारे में, तो उसके बाद हम जैसे लोग जो कि पिशावर में रहते हैं, जिनकी पिशावर में प्रॉपर्टीज हैं, वालदैन की प्रॉपर्टीज हैं, हमने एकदम से देखा कि 12-12 करोड़ की जो प्रॉपर्टीज थी वो 5 करोड़ के ऊपर आ गई। और उसका नुकसान क्या होता है कि जब जब लोग प्रॉपर्टीज गिरती हैं और लोग इन्वेस्टमेंट करना छोड़ देते हैं, बल्कि पाकिस्तान में अब जो हम देख रहे हैं, मैं देख रही हूँ, अपनी फैमिली में देख रही हूँ, अपने जानने वालों में देख रही हूँ कि लोग अब निकाल रहे हैं पैसा पाकिस्तान से, एंड दैट इज एग्जैक्टली जो कि हमें नहीं करना चाहिए। अगर आप पीएमएलएन के ऊपर एतराज करते हैं और ये कहते हैं कि जी रिमिटेंसेस उनकी वजह से कम हुई और हमारी वजह से बढ़ी, तो आपको दोबारा याद करा दें कि एक्चुअली आई वॉज रीडिंग समवेयर टूडे के जो रिमिटेंसेस बढ़ी हैं, एक ही दफा जो बढ़ी हैं, वो एक्चुअली 2013 में 13 बिलियन US डॉलर्स थी, और मेरा ख्याल है 2018 में 20 बिलियन US डॉलर्स हो गई। तो प्लीज ओवरसीज पाकिस्तानीज
थोड़ी सी फैक्चुअल चेकिंग कर लें, आप ही को नुकसान हो रहा है। और चूंकि मैं ओवरसीज पाकिस्तानी फैमिली से बिलोंग करती हूं, मेरा पाकिस्तान में एक ही रिश्तेदार है, तो हमें पता चल रहा है कि किस तरह हमारी प्रॉपर्टीज डिवैल्यू हो रही हैं, लोग पैसा पाकिस्तान से निकाल रहे हैं, और यकीन करें पैसा निकालते हुए मुझसे ज्यादा किसी और को तकलीफ नहीं होती। और हम जैसे लोग आज, जैसे मैंने कहा, मेरे जैसे कुछ पाकिस्तानी जिनको गद्दार समझा जाता है, लेकिन हमारी वजह से लोग हमें गालियां दे रहे हैं क्योंकि हमने उन्हें कहा कि ना अपनी प्रॉपर्टीज बेचें और ना पैसे पाकिस्तान से निकालें, ना शेयर्स अपने उठाएं मार्केट में से। आज वो कह रहे हैं कि तुम लोगों की पेट्रियोटिज्म हमें बड़ी भारी पड़ी। अपना ख्याल रखें, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, एंड इनशाला वन ऑफ दीज डेज वील डू समथिंग ए पोलिटिकल, लेकिन इट्स इम्पॉसिबल नॉट टू बी हर्टिंग वेन सम वन और समथिंग यू लव डियरली इज बींग डिस्ट्रॉयड। इट्स वेरी डिफिकल्ट टू स्माइल। यू टेक केयर, अल्लाह हाफिज।